बनारस भगत रविदास जी कहते नहीं कहते तेरे घर का नाम की है फिर कितों का रहने वाला है तो भगत रविदास जी कहते ने
ਕਿ ਬੇਗਮ ਪੁਰਾ ਸ਼ਹਿਰ ਕੋ ਨਾ ਹੋ ਸ੍ਰੀ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਜਿੱਥੇ ਸੁਣਿਆ ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਪਰਦੇਸੀ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਤੁਰ ਜਾਣਾ ਹੈ ਰਾਮ ਗਏ ਹੋ ਰਾਮ ਗਏ ਹੋ ਜਾਂ ਕੋ ਗੋ ਪ੍ਰਭਾ ਉਹ ਨਾਮ ਸੁਪਨੇ ਜੋ ਸੰਸਾਰ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਕ ਸੁਪਨਾ ਹੈ ਤੋ ਸਭ ਕੁਝ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਹੱਟ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਪਰਦੇਸੀ ਆ ਜਮ ਜਾਲੇ ਰਾਮ ਔੜ ਪਿਆ ਨਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ
ਬੜੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਛਾਲਾਂ, ਪਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਇੱਕ ਐਸੇ ਵਚਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਭਨੀ ਛਾਲਾਂ ਮਾਰੀਆਂ, ਪਰ ਇਸ ਮੱਛੀ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਬਾਹਰ ਮਛੁਆਰਾ ਖਲੋਤਾ ਹੈ ਜਾਲ ਲੈ ਕੇ। ਜਾਲ ਬਤਕ ਪਾਇਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਸ਼ਿਕਾਰੀ ਆਇਆ, ਉਹਨੇ ਜਾਲ ਸੁੱਟਿਆ। ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਜੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੋ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਉਹਦਾ ਵੀ ਪਤਾ ਹੈ, ਜੋ ਗੁਜ਼ਰ ਰਿਹਾ ਉਹਦਾ ਵੀ ਪਤਾ, ਪਰ ਜੋ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਉਹਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਦੱਸਿਆ। ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਟਾਈਮ ਉਹਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਸੰਸਾਰ ਮਾਇਆ ਬਹੁਤ ਮਿਟੋ ਰਹਿ ਕੀ ਹੈ ਸਾਥੀ। ਗੁਰਸੰਗਤ ਜੀ, ਇਹ ਸਭ ਲੈਣ ਦੇਣ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਨੇ ਗੱਜ ਕੇ ਆਟੋ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਮਿਲਾਪ ਵੀ ਉਸ ਮਾਲਕ ਦੀ ਇੱਛਾ ਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੀਵਾਤਮਾ ਕਿਤੇ ਪਿਆਰੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ।
ਜਰਾ ਗੌਰ ਕਰਿਓ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਭ ਸੋਨ ਕੀ ਲੰਕਾ ਹੋਤੀ, ਕਿਤਨਾ ਵੱਡਾ ਘਰ ਆ। ਬਾਣੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਿਓ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਕਿਤਨਾ ਵੱਡਾ ਘਰ ਹੋਵੇਗਾ ਜਿਸ ਘਰ ਵਿੱਚ 1 ਲੱਖ ਪੂਤ, 1.25 ਲੱਖ ਨਾਤੀ। ਪਰ ਸਤਿਗੁਰ ਕਹਿੰਦੇ ਕੈਸਾ ਵੇਲਾ ਆਇਆ, ਪੈ ਰਾਵਣ ਕਰਦੀ ਆ ਬਾਤੀ। ਬਈ ਵਾਹ, ਤੇ ਪਰ ਸਤਿਗੁਰ ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ ਮਨੁੱਖ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਤੂੰ ਕਿਸ ਪਾਣੀ ਦਾ ਆਹਾਰ ਹੈ। ਸਤਸੰਗ ਜੀ ਉਹ ਰਾਵਣ, ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰਿਓ, ਬੜਾ ਲੰਬਾ ਇਤਿਹਾਸ ਹੈ, ਪਰ ਕਰੈਕਟਰ ਦਾ ਕੈਰੀਅਰ ਦਾ ਇਤਨਾ ਪੱਕਾ ਰਾਵਣ ਉਹ ਕਿਸ ਕਰਕੇ ਸੀ? ਚਾਰ ਵੇਦਾਂ ਦਾ ਗਿਆਤਾ ਗੱਜ ਕੇ ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ। ਮਾਫ ਕਰਨਾ, ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ 60-60 ਸਾਲ ਦੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਘੰਟ ਹੁੰਦਾ। ਦੇਖੋ ਰਾਵਣ ਜਿਹਦੀ ਪੂਰੀ ਲੰਕਾ ਸੋਨੇ ਦੀ, ਘਰ ਸੋਨੇ ਦਾ, ਜਿਸ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 1 ਲੱਖ ਪੂਤ, 1.25 ਲੱਖ ਨਾਤੀ। ਤੇ ਇੱਥੇ ਬਸ ਨਹੀਂ, ਕਹਿੰਦੇ ਚੰਦ ਸੂਰਜ ਜਾ ਕੇ ਤਪਤ ਰਸੋਈ, ਕਿਤਨਾ ਕੁ ਵੱਡਾ ਦਿਮਾਗ ਹੋਵੇਗਾ। ਉਹਦੇ 10 ਸਿਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹਦੇ, ਜੇ ਦੁਸਹਿਰੇ ਚੋਂ ਤਾਂ ਬੁੱਕ ਜਿਹਾ ਖੜਾ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਆਪਾਂ 10 ਸਿਰ ਲਾ ਕੇ, 10 ਸਿਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹਦੇ, ਸਿਰ 1 ਸੀ, ਪਰ 1 ਸਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 10 ਸਿਰਾਂ ਜਿੰਨੀ ਸ਼ਕਤੀ ਸੀ ਗੱਜ ਕੇ ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ ਸੀ। ਤੇ ਗੁਰੂ ਸੰਗਤ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰਨਾ, ਫਿਰ ਜਿਹੜੇ ਚਾਰ ਵੇਦ ਗਿਆ, ਚਾਰ ਵੇਦਾਂ ਦਾ ਗਿਆਤਾ, ਫਿਰ ਕਿਤੇ ਇੱਕ ਬਿਰਤੀ ਇਕਾਗਰ ਹੋਵੇਗੀ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ, ਕਿ ਜਿਹਨੂੰ ਚਾਰ ਵੇਦ ਜ਼ੁਬਾਨੀ ਕੰਠ ਸੀ ਗੱਜ ਕੇ ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ ਸੀ। ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰਨਾ, ਭਗਵਾਨ ਰਾਮ ਦੀ ਉਪਾਸਨਾ ਕਰਨ ਵਾਲਿਓ, ਭਗਵਾਨ ਰਾਮ ਤਾਂ ਰਾਵਣ ਦੇ ਪਾਸਕ ਨਹੀਂ ਸੀ ਗੱਜ ਕੇ ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਪਰ ਉਹ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਰਾਵਣ ਆਪਣੇ ਗੱਲ ਤੋਂ ਖੁੰਝ ਗਿਆ। ਬਸ ਜਦੋਂ ਮਨੁੱਖ ਆਪਣੇ ਧੁਰੇ ਤੋਂ ਖੁੰਝ ਜਾਏ, ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਇਹ ਹਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਰਾਵਣ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਉਹਦੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਪਾਉਣ ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ। ਕਿਉਂ? ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹੋਇਆ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਰਾਵਣ ਤੂੰ ਇਤਨਾ ਵੱਡਾ ਭਗਤ ਸ਼ਿਵ ਜੀ ਨੇ ਲਿਆ, ਤੂੰ ਗੱਜ ਕੇ ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਇਹ ਸਤਿਗੁਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਬਚਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕਰ ਬੰਦਗੀ ਛਾੜ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਹਿਰਦੇ ਰਾਮ ਸਮਾਰ ਸਵੇਰਾ। ਉਹ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸ਼ਰਨ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਜਿਹੜਾ ਕਿਤੇ ਕਬੀਰ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਜਾਏ। ਵੱਡਾ ਬੰਗਲਾ ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ 84 ਤੋਂ ਬਾਅਦ 10 ਦਿੱਲੀ ਸੀ ਉਦੋਂ, ਸਾਰਾ ਇਹਨਾਂ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਵੇਖਿਆ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਕੀਰਤਨ ਕਰਨ ਗਿਆ ਦਾਸ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਉਸ ਬੰਗਲੇ ਦੇ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਨੇਮ ਪਲੇਟ ਲਗਾਈ ਸੀ, ਦਾ ਡ੍ਰੀਮ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਕਿਸੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਨਾਮ ਹੋਵੇਗਾ, ਕਿ ਕਿਸੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਮ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਰੱਖ ਲੈਂਦੇ ਹਨ ਜੀ। ਹੁਣ ਹਰੀ ਸਿੰਘ ਨਲੂਆ ਕੌਣ ਰੱਖੇਗਾ ਨਾਮ ਗੱਜ ਕੇ ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਪਰ ਸੰਗਤ ਜੀ ਕਦੋਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਪਲਟਾ ਪੈ ਜਾਏ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਗੱਜ ਕੇ ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਵੀ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਬੈਠਾ ਕੱਲ ਉਹਦੇ ਨਗਰ ਵਿਖੇ, ਹਰ ਸਾਲ ਕੀਰਤਨ ਦਰਬਾਰ ਹੁੰਦਾ,
ਕਈ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਸੰਗੀ ਨੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਚੱਕ ਲੈਣ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੇਰੇ ਕਹਿਣ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਛੱਕਣਾ ਇਹਨੂੰ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ, ਇਹਦਾ ਐਸਾ ਜੀਵਨ ਬਦਲਣਾ ਨਾ ਕਿ ਅਸੀਂ 50 ਸਾਲ ਵਿੱਚੋਂ ਕਮਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੇ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨੇ 50 ਦਿਨ ਵਿੱਚ ਕਰ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਗੱਜ ਕੇ ਆਪੋ ਸਤਨਾਮ ਸਾਹਿਬ। ਮੈਂ ਪੁੱਛ ਲਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਫਿਰ ਅੰਦਰ ਗਏ, ਫਿਰ ਅੰਦਰ ਵੀ ਪਲੇਟ ਲੱਗੀ। ਚਲੋ ਬਾਹਰ ਤੇ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਵੀ ਬਾਹਰ ਬੰਦਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਆਉਣਾ ਹੈ, ਨੰਬਰ ਪਲੇਟ ਲੱਗੀ ਦਾ ਡ੍ਰੀਮ ਹੈ ਸੁਪਨਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਹਰ ਮਨੁੱਖ ਜਨਮ ਸਵਾਰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਪੱਥ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸਵਾਰਿਆ। ਧੰਨਵਾਦ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਕਿਰਪਾ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ। ਪਰ ਗੁਰੂ ਸੰਗਤ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣਾ ਜਨਮ ਸਵਾਰ ਕੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪ ਜੀ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਗੁਰੂ ਕਿਰਪਾ ਤਾਂ ਕਰਨ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜਨਮ ਸਿਰਾਂ ਨੂੰ ਪੰਥ ਨਾ ਸਵਾਰ। ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਮੈਂ ਹੋਰ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਸਰਵ ਕਰਾ ਕੇ ਉਪਰੰਤ ਮੈਂ ਕਿਰਤ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਕਰਾਂਗੇ। ਅਗਲਾ ਸ਼ਬਦ ਆਪਾਂ ਸਰਵ ਕਰਾਂਗੇ, ਜੋ ਹਰ ਕਾ ਪਿਆਰਾ ਸੋ ਸਭਨਾ ਕਾ ਪਿਆਰਾ, ਹੋਰ ਕੇਤੀ ਚੱਖ ਚੱਖ ਆਵੇ ਜਾਵੇ। ਉਹ ਬੜੀ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਕਿਹੜੀ ਪੰਕਤੀ ਸ਼ਰਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਵਿਲੱਖਣਤਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਸੰਗਤ ਜੀ। ਇਹ ਜਦੋਂ ਪੰਥ ਦੀ ਮਹਾਨ ਨੂੰ ਸੁਖਸ਼ੇਤ, ਅਸੀਂ ਆਮ ਇੱਕ ਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਆਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਕਿ ਬੰਦਾ ਮਰ ਜਾਂਦਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੇ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ, ਮੁੜ ਕੇ ਨਜ਼ਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਗੱਜ ਕੇ ਆਗੋ ਸਤਨਾਮ ਸਿੰਘ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਗੱਲ ਸਾਂਝੀ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਇਸ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਇਹਦੇ ਥੱਲੇ ਸਾਰਾ ਪਾਣੀ ਹੀ ਪਾਣੀ ਹੈ। ਕਿਤੇ 10 ਫੁੱਟ 'ਤੇ ਪਾਣੀ ਹੈ, ਕਿਤੇ 50 'ਤੇ ਹੈ, ਕਿਤੇ 100 'ਤੇ ਹੈ, ਕਿਤੇ 200 'ਤੇ, ਥੱਲੇ ਸਾਰਾ ਪਾਣੀ ਹੈ। ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਪਹਿਰਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇਗਾ? ਫਿਰ ਗੱਜ ਕੇ ਆ ਕੇ ਸਾਧਨਾ ਸੂਰਜ ਸਾਰੀ, ਪਰ ਜੇ ਕਿਤੇ ਆਪਣੀ ਨੌਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਜਾਵੇ ਕੁਛ ਨਾ ਬਚੇ, ਗੱਜ ਕੇ ਆ ਕੇ ਸਾਧਨਾ। ਪਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਪੈਰ ਵਿੱਚ ਸੂਰਜ, ਪੈਰ ਵਿੱਚ ਚੰਦ, ਅਤੇ ਉੱਪਰ ਸਾਡੇ ਆਕਾਸ਼ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਥੱਲੇ ਵੀ ਕੋਈ ਪਿਲਰ ਨੇ। ਰੱਬ ਨਾ ਕਰੇ ਕਿਤੇ ਜਿਹੜੀ ਉਮੀਦ ਹੀ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਚਣਾ। ਗੱਜ ਕੇ ਆਪੋ ਸਤਨਾਮ ਸਾਹਿਬ। ਸਾਰਾ ਉਹਦੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਬਿਆਨ ਇਹ ਚਾਰ ਪੰਕਤੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਨੇ। ਜੋ ਸਮਾਗਮ ਹੁੰਦਾ, ਜੋ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਹੋਣਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਬੜੀ ਭੂਮਿਕਾ, ਸਟੇਜ ਦਾ ਸਾਰਾ ਕੰਟਰੋਲ, ਉਹ ਸਰਪੰਚ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਉਹ ਵੀ ਨਾਲ ਆਏ ਨੇ ਥਿਆੜੇ ਪਿੰਡ ਤੋਂ, ਔਰ ਮੇਰਾ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਬੇਟਾ ਜੋ ਪਿੰਡ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਬੜਾ ਸਹਿਯੋਗ। ਤੋ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਤਾਂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਬੜੇ ਮਹਾਨ ਕਵੀ ਸਨ, ਕਰਕੇ ਆਪੋ ਸਤਨਾਮ ਸਿੰਘ। ਕਿਸੇ ਨੇ ਚੰਦ ਲੈਣਾ ਪਿਆਰ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਤਵੱਜੋ ਬਖਸ਼ਿਸ਼, ਮਨੁੱਖ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ, ਮੁੜ ਕੇ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਕਿੱਥੇ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ। ਅਰਸ਼ੋ ਫਰਸ਼ ਕਿਆ ਹੈ, ਬੰਦੇ ਦੇ ਦਿਲ ਮੈਂ ਕਿਆ ਹੈ। ਮਾਫ ਕਰਨਾ, ਅਸੀਂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਹੀ ਝੂਠ ਬੋਲੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਹੀ, ਪਰ ਰੱਬ ਬੰਦੇ ਦੇ ਦਿਲ ਮੈਂ ਕਿਆ ਹੈ, ਇਹ ਖੁਦਾ ਜਾਣਦਾ ਹੈ। ਯਹਾਂ ਸੇ ਜਾ ਕੇ ਕੋਈ ਕਭੀ ਵਾਪਸ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਕੌਣ ਸੀ ਬਾਹਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਖੁਦਾ ਹੈ। ਮੀਤ
करना पैंदा ते फिर बार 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 फोन करके टाइम दी एडजस्टमेंट बार बार जदों तक जथा स्टेज ते बह नहीं जांदा साडी जान सुकी रहिंदी आ कि किते कैंसल ना हो जाण। बड़ी कृपा बाबे नानक दी कि साडे कीर्तन दरबार दे विच तकरीबन जिन्ने जथियां दे कही दा सारे पहुंच रहे आ, तुसीं इहनां नूं बैठ के सरवण कीता, अरदास आपां नाल ही कर लैणी सीगी। मैं भाई साहब का धन्नवाद करन लई खड़ा होया इस करके क्योंकि उहनां नूं जल्दी आ, उहनां ने जाणा जदों अरदास कोई न जाने तुमरां दी सेवा हित कुर्बानियां कीतियां, धर्म नहीं हारिया, सिखी केसां स्वासां संग निभाही, इन्हां दी पवित्र कमाई दा ध्यान धर के बोलो जी। प्रथमे सरबत खालसा जी की अरदास है जी। सरबत खालसा जी को वाहिगुरु वाहि। देव तेग फतह, बिरद की पैज, पंथ की जीत, श्री साहिब जी सहाय, गुरु खालसा जी के बोलबाले। सिखी दान, केस दान, रहत दान, विवेक दान, विसाह दान, भरोसा दान, दाना सिर दान, नाम दान, श्री अमृत जी। सिखां दा मन नीवा, मत उची, मत अपने पंथ दे सदा सहाई दाता जीओ, श्री ननकाणा साहिब अते होर गुरद्वारियां गुरधामां। प्यारे खालसा जी नूं बख्शो, हे निमाणियां दे माण सतगुरु, नितानियां दे ताण सतगुरु, धन धन साहिब श्री गुरु नानक देव जी, धन धन साहिब श्री गुरु गोबिंद सिंह साहिब जी, धन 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 वाहिगुरु जी। आप जीआं दे पावन पवित्र चरणा कमला पास दोए जोड़ी है सतगुरु जी, आपे ही सोचल सी सब कोई आई वाहिया। सतगुरु जी आप जी दे दर करदे प्रेमान सरकार सिंह जी, सतना की आत्मा की शांति हित परिवार वालों परसों के रोज तो तिना के ग्रह जिथे आप जी की अमृतमयी गुरबार में सतगुरु जी आप जी की हजूरी अंदर कीर्तन के दीवान सजे सजे हुए दीवाना में आप जी की अमृतमयी गुरबाणी के कीर्तन हुए गुरबाणी दिखाई के पाठ जाप करदिया हुई बेअंत भुलों की माफी देनी सतगुरु जी कृपा करनी अगह वास्ते अदब सरकार सहित समुची सेवा दरते प्रवान करनी अती कृपा करनी सतगुरु जी पढ़ी सुनी बाणी का फल विछड़ी हुई आत्मा नूं बख्शिश करनी। सतगुरु जी इस वेले दीवान की समाप्ति की अरदास आप जी के चरणा पास बन आवे। सतगुरु जी आप जी की हजूरी अंदर गुरु क्या संगतां वास्ते गुरु की प्रवान हुई देख संगत में वर्तन की आग्ञा होवे, जो जी सुख होवे दिन राती। सतगुरु जी असी अलपग जीव खिण खिण भुलण हार हाँ, सतगुरु जी कृपा करो नाम द्वारा गुरबाणी द्वारा इस पव सागर तो पार लगाओ जी। से गुरमुख प्यारे मिलो जिन्हों मिलिया आप तेरे बाणी सरबत दा वाहिगुरु जी का खालसा आ गया भई अकाल की तबे चलायो पंथ सब सिखण को हुक्म है गुरु माता की दे जो प्रभु को मिल बोचा है खोज शब्द में ले राज करेगा ते शरण जो होए ख्वार हुए सब मिलेंगे बचे शरण जो होए बोले जो मांगै सोई सोई पावै सेव हर के चरण रसायन जन्म मरण दोहु मरियो
दास गोबिंद परायण अवनासी खेम चाहे जे नानक सदा सिमर नारायण खोज गुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। बेनती करदा कि नाल होके दस्तार जिहड़ी आ भाई साहब जी नूं दित्ती जावे। अज आपां जिन्हां ने अपने जीवन दे विच बड़ा सादा ते सुच्चा जीवन बतीत ते किते दे नाल नाल समाज की सेवा भी की, समाज की ऐसी सेवा की के तकरीबन हुई रही। 1922 दे विच उन्हां दा जन्म होया। अपनी पढ़ाई पूरी की, पढ़ाई करन तो बाद परिवारक जिम्मेवारियां सांभियां, समाज दे नाल चले, हर एक दे दुख सुख दे विच सांझी होए ते अपने बच्चियां नूं इस लायक बनाया कि उन्हां दे पाए पूर्णियां ते चल सकन। अज उन्हां दा परिवार, उन्हां दी फुलवाड़ी जिहड़ी महक खिलारदी है, अज उस महक दे सदका ही आप साहब जी इन्हां दे नाल दुख की घड़ी दे विच शामिल होण आए हो। अज दे समें दे विच किसे कोल समां नहीं, पर मैं देखदा कि वार पंडाल सज गया सी, तकरीबन 12:15 कीर्तन शुरू हो गया ते उन्हां दी धर्म पत्नी बलजीत कौर जो लंबे समय तो कनेडा विच रह रहे आ, अपने बच्चियां दे नाल वधिया जिंदगी, जिथे वधिया जिंदगी बतीत कर रहे आ उत्थे समाज दे नाल भी जुड़े हुआ। कई वारी ना साढ़े विचों ही गल्लां उठ जांदियां कि जदों कोई श्रद्धांजलि समागम हुंदा तां उत्थे लोक झूठ बहुत बोलदे आ, ते मैं महाराज दी हजूरी च खड़ा होके कहिंदा कि जिन्नी कोई गल करूँगा सच्चे ही करनी आ। समाज की तां गल कीती आ, 4 दिन पहला मैनूं बैठण दा मौका मिलिया, मड़ियाला दे सरपंच साहब सीगे रिशम सिंह हुणी, रविंदर भाजी ते दविंदर सिंह हुणी, असीं बैठे सी ते गल्लां बातां चलदियां सी। 2 गल्लां इन्हां ने ऐसियां कीतियां कि जिन्हां ते मैनूं इन्हां दे पूरे जीवन की झात पै गई कि भावें बाहर बैठे आ पर इत्थे चंगी तरह खुभ्यो आ, पूरी तरह जुड़े आ। फिर मैं इन्हां नूं कहा भी, मैं कहा भी मैनूं लगदा तुहाडा उधर नालों इधर ज़्यादा ख्याल रहिंदा। दूसरे मेरा वीर रविंदर सिंह जिन्हां नूं तुसीं सारे जानदे ही हो, जीवन साथी मनदीप कौर, मैनूं पता लगा कि 81-83 सन दे विच बजुर्ग ढिले हो गए सी एक बारी, ते 2 महीनों के करीब तकरीबन लुधियाणा CMC हॉस्पिटल रहे, ते उस तो बाद इदां दा जीवन शुरू होया कि जिदां एक बचपन हुंदा ना, बचपन बच्चे नूं चलना सिखालना, बोलना सिखालना, परिवार के जीआं दे नां तक इन्हां नूं दुबारा सिखालने पए। कारण की सी कि दिमाग की कोई नाड़ी जिहड़ी सी फट गई, उहदे नाल बजुर्गां नूं सारा जीवन जिहड़ा दुबारा ही उहनां दा शुरू होया। ते जिहड़ा घर दा मुखी बीमार हो जावे तो बच्चियां नूं जिहड़ा गाहां अपना आप संभालना, ते उहदे लई
थोड़ी मुश्किल आती है, पर इन्होंने दोहां भरावां ने बहुत ही वधिया तरीके दे नाल परिवार नूं सांभिया चलाया, जिसकी मिसाल तुहाडे सामने आ सारी। एक दिन जगरूप ने एक ना मोबाइल ते फोटो पाई हुई सी, ते बजुर्ग लम्मे पए आ, एक छोटा जिहा बच्चा ते बापू जी दे नाल इहदा बांह ते पिया है, ते मैनूं नहीं सी पता कौन आ, ते मैनूं सीगा, मैं कहा चलो किसे दिन जगरूप दे नाल मिलूंगा ते फिर पुछूंगा वी बच्चा कौन सी। ते उह मैनूं पता लगा कि बापू जी दा पड़दोतरा सी। पड़दोतरे नूं खलौंदे गए आ, इस गल की बड़ी खुशी की गल आ, पर साडे बजुर्गां दा चले जाना जिन्नी मर्जी उम्र होवे, पर उह सानूं उहनां दा जिहड़ा विछोड़ा आ उह चलना औखा हुंदा, क्योंकि मां ते बाप जिन्हां दी गोदी दे विच असीं खेडे हुंदे आ, जिन्हां ने सानूं चलना सिखाया हुंदा, उह जदों जांदे आ ना ते बड़ा औखा समा हुंदा। उहनां नूं बेनती करूंगा कि एक दो मिनट अपने नाल अपने सांझ करन, क्योंकि भाई साहब की सांझ जिहड़ी इस परिवार दे नाल लंबी आ, ये मेरे तो भी बहुत ज़्यादा जानते आ। MLA साहब भी आयो आ, डॉक्टर रवजोत जी भी आ, सिर्फ दो तीन बुलारे आप बुलाने। अंकल छेवलाल रहिंदे अंतम अरदास में शामिल होए, साडा नाता इस परिवार नाल जदों साडे बड़े बजुर्ग 47 च पाकिस्तान तो आए, 47 तो साडा नाता जिहड़ा इस परिवार नाल जुड़िया। चौधरी परिवार दुआबे दा यह चंगा मनिया परिवार सी, वड्डे चौधरी साहब चौधरी राम लाल जी, किशन लाल जी, शेर लाल जी, ये तीन भरा, ते मेरे पिता जी गुरमीत सिंह, ते मेघवाल तो लंबड़दार हरवान सिंह, खानपुर तो सरदार भगत सिंह जी थियाड़ा, ते प्याला तो सरदार प्रीतम सिंह जी, जाडू झंडे तो लंबड़दार सोहन सिंह जी, दिवाल तो सरदार बिकर सिंह जी, ते हैदराबाद तो भलवान हो रही, ये सारी टीम एकजुट सी, ते कौजियां तो सरदार प्रवीतम सिंह जी बौड़ी, ये बड़ा लंबा चौड़ा इन्हां दा बजुर्गां दा आपसी जिहड़ा प्यार सीगा। कदी ये सारी टीम साडे पिंड जड़ाम, कदी जड़ाम तो इत्थे दस दस दिन जो साडे माता जी सानू गल्लां सुणाउंदे सी वड्डे चौरी साहब दियां, फिर साडी रिश्तेदारी भी सी वड्डे चौरी साहब दे, जिहड़े वड्डे धर्मपत्नी सीगे ओह मेरे फादर साहब दे भूआ जी दे ननान सीगे, जेठपुर कोटली तो लंबड़दार प्रोफेसर ही बैठे ने इन्हां दे सिस्टर। सो साढ़े बड़े 47 तो जिहड़े इस परिवार नाल रिलेशन अज भी चले आउंदे आ, बहुत प्यार। एक क्रिकेट की जिवें खेड हुंदी है, जिस दिन मैनूं सरपंच साहब रेशम सिंह होरां ने मड़ियाला वाले ने खबर दित्ती, अंदर भाजी उधर राजपाल भाजी कुकू भाजी सारा परिवार ही बहुत ही वधिया परिवार, नामवार परिवार आ, असीं महाराज दे चरणां च ही अरदास बेनतियां करांगे। गांधी हस्पताल वाले कठार वाले ते डॉक्टर मनजीत वर्मा मड़ियाला वाले ते एक साडे संदीप जिहड़ा इन्हां दे घर दा मैंबर है, मैं तां कहूंगा कहिंदे हद तों ज़्यादा इन्हां ने भी साडे नाल संभाल कीती, ते मैं भाजी होणा दी वाइफ बारे मैनूं पता लगा सी कि जदों बजुर्ग ना कि 15-20 दिन महीना 2 महीने कितने बीमार रह जाए तो बीबियां फिर अभी वो कपड़ा जहाँ नीमा कर लेनियाँ
पर रोन नहीं निकल। मैं उन्होंने बेनती करूंगा कि शिव शिवलाल जी उन्होंने अंतिम श्रद्धांजलि अंतिम अरदास इकट्ठे होए अज सी। मौत एक अटल सच्चाई है, जिन्हें भी जीव इस दुनिया ते इस धरती ते आए ने, चाहे वह हवा चुड़न वाले होन, जमीन ते चलन वाले होन, चाहे पानी चढ़ाने वाले होन, सब का समय सीमित हैगा, तय हैगा। जे असी अपनी गल करिए मनुखा दी, जिहड़ा सानू मनुखी जीवन मिलिया, मनुखी पहरावा मिलिया 84 लाख जूनां तों बाद, साडा भी समा, साडे भी साह, साडे भी धड़कना सब असी लिखवा के आए हुए ने। साइंस जिन्नी मर्जी तरक्की कर लवे, अजकल दे समय विच हुण आप जी ने अपने विचार सांझे कर गए। डॉक्टर अवजोत जी बहुत बहुत धन्यवाद। जथेदार बाबा निहाल सिंह जी हरियां वेलां वाले, उन्होंने साडे विच पहुंचना सी पर किसी सिंह की सेहत खराब होने के कारण वह नहीं आ सके। श्रीमती संतोष चौधरी जी, उन्हों का भी मैसेज आया कि उन्होंने आना सी पर उन्होंने कोई जरूरी काम पै गया। उस तो बाद बाबा नागर सिंह जी, उन्होंने किसी जरूरी समागम के विच जाना पै गया, वो नहीं पहुँच सके। DFC रजनीश कौर हुशियारपुर, वो चंडीगढ़ अचनचेत मीटिंग पै गई, उन्होंने उत्थे जाना पै गया। साडे विच हाजिर संत बाबा बलबीर सिंह जी ते बाबा करमजीत सिंह जी टिब्बा साहब वाले, जथेदार दलजीत सिंह जी मेघवाल, जथेदार गुरदयाल सिंह जी, जथेदार गुरदेव सिंह जी, हरसनजीत सिंह सनी थियाड़ा, गुरदेव सिंह नसराला साबका MD कोऑपरेटिव बैंक, ये भी आपो अपनियां हाजरियां लवाईयां इन्होंने। हुण मैं बहुत ही रुझेवियां नूं छड्ड के आए आ ते मैं उन्हां नूं बेनती करूँगा कि वह अपने मुखारबिंद तों दो शब्द इस परिवार लई कहण। वाहिगुरू जी का खालसा। उन्हां बारे उन्हां दी शख्सियत बारे मेरा वीर स्टेज सकत्तर उन्होंने भी बहुत कुछ दस्या। परिवार की गल कीती वी परिवार किन्ना प्यार करदा सी। असी मां बाप तो प्यार करते हैं क्योंकि एक वाहिगुरु ने साडे अंदर एक चीज पैदा की है कि असी अपनी जिस चीज नूं समझदे हां उहदे नाल लगाव पैदा हो जाता। एक लगाव होंदा कि यह मेरा बाप है, मेरी मां है। माटी का बंदा, माटी की पाई, माटी माटी का एक खेल है। किसी ने कहा कि कुछ लोग ऐसे हैं विराजमान नहीं जिन्होंने लोगों ने बहुत कुछ किया, उसे शमूलियत करनी जरूरी है। उस ही तरह कुछ लोग अजिहे होंगे ने जो मुड़ चेते आते हैं, कुछ जीवदे मोया वर्गे ने कोई मर के चेते आते हैं, कुछ लोग अजिहे होंगे ने जो रोज बूटे लाते हैं, कुछ लोग अजिहे होंगे ने जो रोज बूटे पटते। सरदार शिव सिंह जी जिन्होंने अनेक अपने हाथी बूटे लगाए, जिन्होंने हाथों के बूटे लाए, अज जिन्होंने बहुत बड़े फल लग रहे और उन्होंने जो अपनी फुलवाड़ी है जो महक रही है उसके अंदर जो सेवा फलसफा जो उन्होंने एक झंडा बुलंद किया हुआ सी, अज अपने बच्चों अपने लखते जगह लखते फरसंद उन्होंने पकड़ा के गए हैं। और मैं उम्मीद कर रहा सतगुरु की कृपा बगैर सेवा नहीं हो सकती, जिहड़ा मर्जी आदमी हो। ये जिहड़े सवासे हैं साड़ी बैंक पासबुक के बराबर है। काका बधाई पवन कुमार आदिया जी का बहुत धन्यवादी हाँ, जिन्होंने अपने इन्हों बोलों के नाल इन शब्दों के नाल तुहाडे नाल सांझ पाउंदिआं दिल की गल दसी है, दिल की गल की है। जिहड़ा बंदा जिंदगी दे विच
सीखण की क्षमता रखता तो फिर किसी ना किसी मुकाम पर जरूर पहुँच जाता। क्योंकि अज आप गल करते गल करते हैं कि साढ़े बजुर्ग पूरे हो गए, पूरे का उही कारण होंगे कि जिन्ना चर साड़ी जिंदगी असी सारी जिंदगी सीखते रहने। बड़ा साहेब 5100 रुपया 51,000 डिस्पेंसरी की छत वास्ते 21,000, जिम के कमरे के लिए 21,000, प्राइमरी स्कूल वास्ते 11,000, बाबा बूटे शाह जी दे बाबा बूटे शाह की इमारत वास्ते जां उन्हां दे किसी भी तरीके नाल वरत लैण 11,000 रुपया। हुण कुछ मेरे वीर जिहड़े आए आ, मैं एक दो मिनट एक मिनट दे विच सारयां दे नाम बोल देवांगा। महिंद्र प्रताप सिंह जी, संतोख सिंह जी औजला, सरपंच हरजिंदर सिंह बादोवाल, गुरनाम सिंह बादोवाल, रेशम सिंह बादोवाल, गुरमीत सिंह ढोडो माजरा साबका सरपंच, सरपंच रेशम सिंह मड़ियाला, लंबड़दार जीत सिंह मेघवाल, DSP सुखदीप सिंह अमृतसर, सुरेंद्र शीरा नसराले तो, गुप्ता शैलर वाले मेरे वीर नसराले तो पहुँचे आ, सुखा सिंह नसराला, जगजीत सिंह नसराला, बलजीत सिंह नसराला, दलवीर सिंह नसराला, सरपंच सुरजीत सिंह आणकी मेघवाल, सरपंच बलराज सिंह खानपुर थियाड़ा, रघवीर सिंह कनेडा, के बजुर्गों के साड़ियों के जवाई साहब सिगे ते साढ़े भाजी होना के प्रौहणा जी आ, सुरेंद्र सिंह धामी USA, हरभजन सिंह कनेडा, इंद्रजीत सिंह बठुला, ये बापू जी का दोता सी, DSP हरदीप सिंह, मोहन सिंह राजोवाल, महिंदर सिंह कालापाइया, अवतार सिंह मिंटू सूसा प्रधान, सरपंच शिवलाल वैसीवाल, तहसीलदार वरिंदर सिंह धूत, गुरपाल सिंह पाल पंडोरी, मोहन सिंह सोढ़ी अजड़ाम, करनैल सिंह तारागढ़, तरसेम सिंह मड़ियाला, चरणजीत सिंह निकू मड़ियाला, प्रकाश सिंह मड़ियाला, सतनाम सिंह बहुद्दीनपुर आड़तीए साढ़े भाई साहब जी, बलदेव सिंह ढूडो माजरा थानेदार, जरनैल सिंह मड़ियाला, अमरजीत सिंह सूसा इंस्पैक्टर रजनी।